नो क्रैंक और नो स्टार्ट। क्लच भी दबा हुआ है, कोई रिस्पॉन्स नहीं हो रहा है इसमें, जैसे कि देखते हैं। अब हम इसे करेंगे, इसमें जो दिक्कत आई है रिले की दिक्कत आई है, और रिले हम करेंगे इसको बाईपास स्टार्ट। ये स्टार्टर रिले होता है और ये लगा रहता है ये, तो हम इसे मारेंगे बाईपास। वन वायर ये रख सकते हैं।